गाइस रात सुबह जैसे ही मैं अपने मुर्गे में पहुंचा और मैंने देखा कि मेरी व्हाइट वाली मुर्गी कुड़ुक हो चुकी है और हमारी व्हाइट वाली मुर्गी के नीचे तीन तीन अंडे पड़े हुए हैं। फिर जैसे ही एलिस भाई को मैंने बताया कि मेरी व्हाइट वाली मुर्गी कुड़ुक हो चुकी है और एलिस भाई खुशी के मारे डांस करना शुरू हो गया। फिर एलिस भाई मुझे कहने लगा कि आज मैं मुर्गियों को दाना डालूंगा। तो फिर हमारी मुर्गियों ने दाना खाया। फिर अभी बारी आ चुकी है आपको मियां मिठू दिखाने की। गाइस यार फिर जैसे ही मैं अपने मियां मिठू के पास पहुंचा और मैंने देखा कि मेरा मियां मिठू कैसे भाग चुका है।